देखो ये कुत्ता कैसे चलता है आगे आगे, देखो हमारा पालतू जानवर भी समझते हैं। देख कहाँ से चलेगा ओ यार, ये बहुत खतरनाक है। शॉर्टकट चलता है, हम चलते रास्ते रास्ते बाइक से और ये शॉर्टकट आता है। गाइस गाइस कैसे भाग रहा है, अब कहाँ से निकलेगा इसको पता नहीं है। अब इसको रास्ता पता है किधर से निकलेगा। अब भाई यार ओ देखो यहाँ पे गेट लगा हुआ। अब अंडे पड़ा रहा हनी से अंडे पड़ी रहो।